हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल आयुर्वेदिक नुस्खे पर। आज हम देखेंगे सर्दी खांसी और जुकाम के कुछ घरेलू नुस्खे। तो फिर चलो स्टार्ट करते हैं। सर्दी खांसी और जुकाम से है परेशान तो अपनाइए ये 8 घरेलू नुस्खे। पहला है शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंदें नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप को दिन में 2 बार सेवन करें। दूसरा है गर्म पानी। जितना हो सके गर्म पानी पिए। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। तीसरा है हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफी फायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो कि कीटाणु से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटी वायरल प्रॉपर्टीज मौजूद रहती है जो कि इन्फेक्शन से लड़ती है। चौथा है गर्म पानी और नमक के गरारे। गर्म पानी में 1 चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफी पुराना नुस्खा है। पांचवा है शहद और ब्रांडी। ब्रांडी तो पहले से ही शरीर को गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से जुकाम पर काफी असर होता है। 7वां है मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों से के खाने से खांसी जुकाम में काफी राहत मिलती है। 7वां है अदरक तुलसी। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। 8वां है गर्म पदार्थों का सेवन। सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि से परहेज करें। प्लीज़ दोस्तों, इन नुस्खों को अपनाइए और आपका फीडबैक हमें कमेंट्स जरूर करें। धन्यवाद।